अरे ये क्या, ये ट्रक मिट्टी लेके कहाँ जा रहा है? ये तो पलट गया। तो कैसे हैं आप सब? आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खतरनाक एवं रोमांचक होने वाला है। तो चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उठाने के लिए दमदार हमारे शक्तिमान जेसीबी को बुलाने वाले हैं। तो ये देखिए दमदार शक्तिमान जेसीबी आ रहा है। अब इस जेसीबी को उतारने के लिए एक हमें जुगाड़ करना पड़ेगा। वो जुगाड़ क्या है तो चलिए देखते हैं भी दोस्तों। हाँ, अब इसे उतारने वाले हैं हम लोग। अब इसको जुगाड़ लाने के लिए एक भरकम एक सीढ़ी लगाने वाले हैं। तो देखिए ये धीरे धीरे ये उतर रहा है, ये उतर ही रहा है। अरे वाह, अरे बहुत ज़बरदस्ती। हाँ हाँ, ठीक ठीक ठीक, उतर गया उतर गया। अब हम इसे धीरे धीरे चलाते चलाते ले जाएंगे। अब इसको हम लोग साथ में हमारे एक और गोलू मोटू जैसे हमारे एक और जेसीबी बुलडोजर है हमारे पास। दोनों जेसीबी आपस में मिलकर इस ट्रक को उठाने वाले हैं। तो देखने वाली बात ये होगी कि इस ट्रक को उठा सकते हैं कि नहीं। तो देखते हैं दोस्तों अब क्या होने वाला है। तो अब हम जंजीर बांध चुके हैं। अब दोनों बुलडोजर भैया इसको खींचने वाले हैं। तो देखते हैं इसे खींच पाएंगे कि नहीं। तो ये लोग आपस में तैयार हो गए खींचने के लिए। अरे वाह, ये तो बहुत भारी भरकम मशक्कत करना पड़ रहा है। अरे वाह वाह, खींच रहा है, वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया। क्या इस ट्रक को खींच पाएगा? अभी ये देखने वाली बात होगी। हाँ हाँ, वाह, बहुत ही कड़ी मशक्कत करना पड़ रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोग इसे सब्सक्राइब कर देंगे तो ज़रूर ही इस ट्रक को उठा लेंगे। तो इस चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं क्या इसे उठा पाएगा कि नहीं। ये लोग काफ़ी मशक्कत करना पड़ रहा है इसे उठाने के लिए। देखते हैं। अरे वाह, अरे बाप रे, खींच रहा है, खिंचा रहा है। अरे अरे निकल गया। वाह वाह, ये तो बहुत ज़बरदस्त ही खींच वाला है। वाह, ये तो निकल गया दोस्तों। अब ये ट्रक अब आपस में खींच रहे हैं दोस्तों, खींच रहे हैं। वाह वाह, ये तो निकल गया। वाह, ये तो काफ़ी बहुत मज़ेदार हो गया ये वीडियो। अरे वाह गजब, इसे अब खींच रहे हैं। ये तो सीधा हो गया है। अब ये चलने के लिए रेडी हो गया है हमारा ट्रक। तो देखते हैं ये ट्रक चल पाएगा कि नहीं। ये देखिए निकल गया। अब धीरे धीरे ये ट्रक आगे बढ़ेगा। ये जो मिट्टी है इसे रोड बनाने का काम में लगाने वाले हैं दोस्तों। तो देखिए ये ट्रक अब धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर ऐसी ही मज़ेदार वीडियो में।